वेलकम टू माय चैनल बेसवार क्लासेस। आज मैं आप सभी लोगों को बताऊंगा एनिमल्स और उसकी साउंड के बारे में। एनिमल्स से कौन सा साउंड करता है उसके विषय में आज आपको बताऊंगा। जैसे देखिए, हर एनिमल्स की साउंड आपको बताना है और कौन सा एनिमल क्या बोलता है, कैसे बोलता है, कौन सी आवाज़ करता है। जैसे मंकीज़ है तो मंकीज़ चैटर करते हैं। क्या करते हैं? चैटर। लाइन रोर्स करते हैं। हिन्ना लाफ करते हैं। हैंस क्लक क्लक करती हैं। गीस कैकल करती हैं। फ्लाइज बुश करती हैं। वह वेंचर स्क्रीम करते हैं। एलिफेंट ट्रम्पेट करते हैं। डब्स फाख्ता कू कू करते हैं। माइस चूहिया जो होते हैं चूहे स्क्वैश करते हैं। जैकाल्स हॉल हैं जो बोलते हैं। हॉर्सेस नाई करते हैं। क्रिकल्स चिरिप करती हैं। फ्रॉग क्रॉक्स करते हैं। वुल्फ्स यल करते हैं, यल या हॉल करते हैं। ईगल जो होती है स्क्रीम करती है। डक क्या है? स्क्वैक करती है। गोट है, शीप है, ये क्या करती हैं? ब्लीड करती हैं। इसके बाद देखिए कि और भी हैं जानवर्स, और क्या जानवर कैसे करते हैं। अब इसके बाद देखिए, आपको बताना है इस तरह से जितने भी जानवर हैं वो कोई ना कोई भाषा जो है वो बोलते हैं। अब देखिए इसके बाद डॉग जो है, जो डॉग्स हैं वो बार्क करते हैं। डॉग क्या करते हैं? बार्क करते हैं। डॉग्स बार्क करते हैं। क्रो काऊ करता है। कैट्स म्यू करता है। काल्व्स ब्लीड करती है। बुल्स बुलोस करता है। बीज बूस करता है। ड्रोन हम होता है, यानी कि बी माने मधुमक्खी और ड्रोन जो है वो हम करता है, यानी कि बी का जो होता है मेल उसको ड्रोन बोलते हैं और ड्रोन हम करता है। इसके बाद मैंने आपको बताया था कि ये आपका जो है वुल्फ्स यल करता है। ईगल स्क्रीम करती हैं। डक स्क्वेक करता है। गोट ब्लीड करती हैं। काऊ जो होती हैं लो करती हैं। कॉक्स क्रो करते हैं। कैमल ग्रंट करता है। कैटिल लो करते हैं। बियर्स ग्रोल गुर्राते हैं। बर्ड्स ट्यूटिंग करती हैं। और भी इसके अलावा हैं जैसे कि आइसेस ब्रेक करते हैं। नाइटेंगल जो होती हैं वर्बल करती हैं। पीगन्स कू करते हैं। सरपेंट्स जितने भी सांप वाप हैं हीश करते हैं। स्क्वेरल गिलहरी स्क्वेश करती है। और टर्कीस गॉबल करते हैं। कैमल्स ग्रंट करते हैं। कैटिल करती हैं। बियर्स ग्रोल करते हैं। बस ट्यूटर करती हैं। एप्स गिलबर करते हैं, लंगूर। आउल्स हॉट करते हैं, हूट। पपीस यल्प करते हैं। शीप ब्लिट करती हैं। टाइगर रोक करता है। क्रोकोडाइल ग्रंट करता है। और फिर देखिए स्नैक्स जो होते हैं हिस करते हैं। काइट स्क्रीम करती है। स्पैरो चिरिप करती है। जो बीटल्स होते हैं वो ड्रोन करते हैं। आउल हूट करता है। पपी जल्प करती हैं। शीप ब्लीड करती हैं। टाइगर रो करता है। क्रोकोडाइल ग्रंट करता है। उल्फ्स हॉल करते हैं। श्वान क्राई करते हैं। पैरट्स चैटर करते हैं। इस प्रकार से जितने भी जानवर हैं और जितने भी एनिमल हैं, कोई भी इंसेक्ट हैं, उनकी ये आवाज़ हैं और उनकी साउंड्स, यानी कि एनिमल और उनकी साउंड्स हैं। यदि आपको वीडियो अच्छा लगे शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। दैट्स ऑल राइट।